يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى وفيك أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله دوستو بزرگو عزیزو نہایت ہی مبارک مجلس ہے کیونکہ اس مجلس کے متعلق جو کچھ ہونا ہے اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ میری سنت ہے النکاح من سنتی ظاہر کی سنت عبادت ہی تو ہے اس بنا پر علماء نے لکھا ہے کہ اس مجلس کا بھی احترام ہے احترام ہے اللہ تعالیٰ اس مہینے کے آخر میں جو مبارک مہینہ تھا یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے بہت بڑا اللہ کا فضل ہے کرم ہے کہ ربیع الاول ہے اس کے آخری دن ہے اس بنا پر انشاءاللہ العزیز اس ماہ مبارک کی بھی برکت ہم کو نصیب ہوگی لہذا شہر پھر اسلام فضول ربیعون کی ربیع کی ربیع اس مہینے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ربیع ہے ہریالی سادہ بھی ربیع در ربیع ہے اس بنا پر ہم کو خوشی ہے کہ الحمدللہ شہر کی بڑی مسجد میں یہ نکاح منعقد ہو رہا ہے ربیع الاول کے مہینے میں اور بہت سے صالحین کے سامنے ہو رہا ہے معلوم کتنی جگہوں کے لوگ آئے ہوئے ہیں بہت سے ایسے جو ہے جو دوسرے صوبے تک کے موجود ہے یہاں پر اللہ تعالیٰ ان حضرات کے برکات سے اس رشتے کو مبارک فرمائے اور قبول فرمائے میں نے آیت جو پڑھی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غایت تعریف اس سے باقی تعریف کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا ہے ظاہر بات ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری ذات مبارک لمحہ لمحہ مبارک ہی مبارک دل ہے ہر حال میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات موجود ہیں ان کی ہدایات موجود ہیں اگر آج بھی ہم ان تعلیمات پر ہدایت پر عمل کریں تو انشاءاللہ العزیز آپ کے دائرے سے ہم لوگ سرفراز ہوں گے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین جس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں درندگی عام تھی ہر کسی کی معصیت بڑی سے بڑی موجود تھی قطر و قطار کا دور تھا اس زمانے کو دور جاہلیت کہا جاتا تھا حضرت معاذ شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خاص انتظار کرتے تھے اس دور کو دور جاہلیت کہا جاتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دور جاہلیت سے نکال کر دور عالمیت میں لے آئے اتنا بڑا کمال دور جاہلیت کو بدل دینا یہ معمولی بات نہیں تھی نبی اکرم ہی لے سکتے تھے اس کے لیے خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تجویز کیا اللہ نے کہ ان کی شخصیت ایسی ہے جو دور کو بدل دے محمد البشر اللہ کل بشری بل ہو یعقوت بین الحلیم محمد بشر ہے لیکن ہمارے جیسے نہیں بلکہ وہ حجر ایسے حجر ہیں جس کو یعقوت کہا جاتا ہے پتھروں میں بہت سی قسمیں سنگمرمر کیا کیا لیکن یعقوت جو پتھر ہے وہ سب سے قیمتی ہوتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہیں جیسے پتھر میں یعقوت ہوگا اللہ کا شکر ہے ہم اس کے امتیوں میں سے ہیں ہم کو اس کا شرف حاصل ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس امت میں بنایا جس امت پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رکھ دیا ہے تو اسی اعتبار سے ہم کو اپنے کو بنانے کی بھی ضرورت ہے ایسی تعلیم ایسی کتاب
अल्लाह ने हमको आपके वास्ते से दी है, यह हमको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और नेमतों की कदर करनी चाहिए। हौद कौसर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिक वन्हर इन्ना शानिक वल्अब्तर। हमने आपको कौसर दिया और तमाम उम्मत को शरीक ठहराया उसके अंदर, बहुत बड़ी नेमत है। बहरहाल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मौजूद है, अल्लाह हम सबको उन तालीमात को अमल की तौफीक दे। दीन और दुनिया की फलाह उन्हीं तालीम में है। असलिम तसलम, इस्लाम लाओ सालिम रहोगे। आज इन चीज़ों को हम लोग भूल रहे हैं। हस्तिन अमवालकुम, हस्तिन अमवालकुम भी ज़कात, ज़कात के जरिए से अपने अमवाल की हिसाब रखवाया करो। वो दावा मरदाकुम भी सदकात, और सदकात के जरिए से अपने मरीजों का इलाज करो। इतनी बड़ी बात है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इन अहादीस पर अमल करने की तौफीक दे। हम सब परेशान हैं, जो आता पूछता मौलाना क्या करें, ये करो जो हदीस में आया है। हज से लो अमवाल की भी ज़कात, वो मरदा की भी सदकात, वक्त हो अमवाल बलाए विद्वा, ये है इलाज। ज़कात कितने लोग निकालते हैं, मरीजों का इलाज कैसे हुआ किया जाता है। दोस्तों इन बातों पर अगर हम अमल करेंगे, अल्लाह की तरफ से मदद आएगी, रहमत आएगी इंशाअल्लाह। आज हमारा कसूर है, पूछते हैं क्या करें, सहाबा ने क्या किया था, मुसीबतों में सहाबा सब मौजूद है, तारीख सब मौजूद है, एक एक दिन की तारीख मौजूद है। हमको पढ़ना चाहिए, अपने नबी की सीरत को पढ़ना चाहिए। सीरत क्या है, इन गदादा खुल्क अजीम, ये सीरत है। आप खुल्क अजीम पर हैं, उल्मा लिखते हैं, मिस्र का आलिम लिखता है, ये खुल्क अजीम को हम समझ नहीं सकते। अरब आलिम लिख रहा है, जो हुजूर अखलाक के किस दर्जे पे थे उनको कोई समझ भी नहीं सकता, लेकिन उन्हीं अखलाक की शहर बेबाक रहा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन लेके आए, आप ये लेके आए, कुव्वत ग़ज़विया को बताए कि इसको मत अमल करो, कुव्वत शहविया पर ना अमल करो, अखलाक की तरफ इन गदारा खुल्क अजीम, आप खुल्क अजीम पर हैं। वो इस तरह वो इसको ले उत्तर में मकान में अखलाक, मैं मबूस ही इसलिए किया गया हूँ कि मकान में अखलाक की तकमील करूँ। मकारी में अखलाक की तकमील के लिए कितने लोगों को मालूम है कि इसके लिए हुजूर आए हैं। आज बहुत गफलत, इल्मी गफलत भी है, अमली गफलत भी है, और उससे ज्यादा इल्मी गफलत है। इल्म जब होता है तो आदमी अमल की तरफ कोई इल्म उभारता है, लेकिन इल्म से भी हम बेगाना है, नबी की तालीमा से बेगाना है, उसको पढ़ना भी नहीं चाहते। दूसरी कौमें अपने मजहब को जल्दी नहीं भूलती हर जगह, लेकिन आज हम अपने मजहब को दूसरे की तालीमात को लेकर भुला रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब लोगों की को हिदायत फरमाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत होंगे बना भेजेंगे, पत्थरों पर भी रहमत, पानी पर रहमत, औरतों पर खास तौर से रहमत। एक आलिम ने लिखा है कि हुजूर रहमतुल आलमीन के असली फर्द आज औरतें हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा नाकदी औरत ही थी। बहुत से उसको चुड़ियन कहते थे, चुड़ियन कहते थे, क्या कहते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर कहा, वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़ाकरा अल्लाह लहु मग़फ़रतुन व अज्रुन अज़ीम। ज़ाकिरीन और ज़ाकिरात दोनों का जिक्र आया है, सबके लिए अजर है, सबके लिए मग़फ़रत है। तो लिखा है उन्हीं औरतों को किसी का माँ बना दिया, किसी की बीवी बनाया, किसी को बहन, और सबके हुकूक दिखे, सबके हुकूक बना, किसी को दो बेटियां हों, दो बहनें हों, उनके साथ अगर मामला तरबियत का किया तो बे इंतहा वादा फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इस बराबर में दोस्तों अपनी हैसियत हमको समझना चाहिए कि हम इस दौर में किस मकाम पर हम खड़े हैं। वो मकाम ऐसा है जो बहुत नाजुक है, इस वक्त हमको समझना है और अल्लाह से ताल्लुक पैदा करना है, रसूल की तालीमात को सामने लाना है। इंशाअल्लाह उन तालीमात के जरिए से बहुत कुछ हमको मिल सकता है। इन खुल्क अज़ीम वो इस मकान में अखलाक, मकान में अखलाक तो तकमील किया है, लेकिन आज अपने अखलाक को देख लीजिए क्या हो रहा है, घरों में क्या हो रहा है, मस्जिदों तक में क्या हो रहा है, खानकाहों में क्या हो रहा है, मदारिस में क्या हो रहा है, और क्या क्या हो रहा है। इस बिना पर जब ये सूरत हाल होगी
तो उसका नतीजा भी वही सामने आएगा जो हम देख रहे हैं। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। ये निकाह ये सही चीज है, ये सही चीज है, इसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत, ये दो है इजाब और कबूल। बस शरीयत तंग है शादी ब्याह की वजह से भी, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया नहीं, निकाह बिल्कुल आसान है, इजाब और कबूल। हजरत कबूल फरमाएंगे, इजाब पकड़ के आ गए दो शाहिदों के सामने, दो यहां तो सैकड़ों शाहिद है, दो शाहिद इजाब हुई, कोई उसके अंदर जो इस वक्त जो हो रहा है उसका कोई सबूत नहीं है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को सही मानों में उम्मत मुहम्मदिया बनाए, अलैहिस्सलाम उनके तालीमात पर हमको अमल की तौफीक दे, अखलाक के एतबार से भी, मामलात के एतबार से भी, अखलाक के एतबार से भी पूरा दीन कामिल है। अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना, तुम्हारे दीन हमने पसंद किया है, तुम दूसरे की तरफ जा रहे हो। अखलाक आमतौर से अखलाक की कसाद बाजारी है, और सब चीज में महंगाई है, लेकिन अखलाक की कसाद बाजारी है वो सबसे सस्ता है। कसा जो चाहे जिस जो चाहे जो कहे जो चाहे जो बरते कोई नहीं। अल्लाह ताला हम सब लोगों को अपने दीन के कमाल को समझने के तौफीक दे, और दीन के अच्छाई और उसके हुस्न को पेश नजर रखने की दे। इंशाअल्लाह अगर ये होगा तो जरूर अल्लाह इन रहमत अल्लाह है करीब मिनल मोहसिनीन, अल्लाह के रहमत नेकोकारों के करीब, खुदा कह रहा है इन रहमत अल्लाह है करीब मिनल मोहसिनीन, अल्लाह ताला इस रहमत का हमको लायक बनाए, मौरद बनाए। इंशाअल्लाह अगर हम तवज्जो करेंगे अल्लाह की रहमत जरूर मकबूल होगी। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Thank you.